आज का व्लॉग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये खुराक लेके, ये रोटियां मैंने भगोई हुई हैं, ये लेके मुर्गियों के लिए ऊपर जाते हैं। सच्ची पूछे ना, कोई काम आसान नहीं है, हर काम मुश्किल है। मैंने कहा था बहुत काम आसान होगा मुर्गियाँ रखना, लेकिन इतना मुश्किल काम है। एक तो उन्होंने मेरा सारा घर गंदा कर दिया, इतना गंदा कर दिया, गौर से देखें तो नीचे मट्टी मट्टी बीठे। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। अभी नहीं, मैं डालती, इधर आओ इधर आओ इधर आओ इधर आओ इधर आओ इधर। अब मेरी ड्यूटी ये होगी, मैंने ये यहाँ पर चेयर रखनी है, एक स्टिक मैंने बड़ी रखनी है अपने पास इस तरह करके, क्योंकि ये लड़ाई बहुत करती हैं और ऊपर से कव्वे चील जो होती है ना वो भी तंग करती हैं। और एक स्टिक मैंने छोटी रखनी है। इसका ये है कि मैं जैसे ही ऐसे ऐसे करती हूँ उनको समझ आ जाती है हमें वो देखना है, ये देख, उनको पता चल जाता है ये बुला रही है। तो पौधे माशाल्लाह ये देखें, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, इतनी प्यारी ये हो रही है ना। लोग इसको क्या क्या कहते हैं, लेकिन मैं आज भी इसको दोपहर बूटी ही बोलती हूँ, क्योंकि दोपहर में फूल निकलते हैं। और ये मेरी सारी जो है ना बोतलें माशाल्लाह हरी भरी हो रही हैं। और इनको मैंने अभी जो है ना खाद थोड़ी थोड़ी डालनी है, तो ये बड़े मुश्किल काम है। मेरी सारी क्यारी, ये बड़ी क्यारी इन्होंने बिल्कुल खाली कर दी, बिल्कुल खाली कर दी है। यहाँ पर इतने ज़्यादा पौधे थे, इतना पुदीना था, इतनी चीज़ें थी बस। और अब जो है ना यहाँ पे कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये देखें ज़रा, ये देखें ज़रा, इसका स्टाइल देखें ज़रा आप। ये जितनी वो लगे हुए ना छोटे छोटे प्लांटर के अंदर, वो भी सारे ख़त्म कर रहे हैं। ये देखें ज़रा, इनका काम ये देखें, ओह इसलिए। और ये लड़ाई इतनी करते हैं कि इसकी कमर देखें ज़ख्मी कर दी। मैंने पायोडीन लगा लगा के इसको ठीक किया। इतना गंद डालते हैं, इतना गंद डालते हैं। अब मैं सोच रही हूँ कि रखूँ इनको कि ना रखूँ। ये स्टिक हाथ में रख के तो फिर जो है ना इनका ख्याल रखूँ, तो फिर जाके ये इनका, क्योंकि कव्वे चील और मुख्तलिफ़ चीज़ें। और थोड़ी सी मेरी सेहत ठीक नहीं रहती, काफ़ी दिन से मेरी सेहत बहुत ख़राब है, बहुत मेरी सेहत ख़राब है। लेकिन क्या करें, वो कहते हैं ना जो मुसीबतें डाली होती हैं वो संभालनी पड़ती है। अब यहाँ पर चेयर पे बैठ के थोड़ा सा इनका ख्याल करूँगी, इनको वॉक वगैरह करवाऊँगी, सैर करवाऊँगी, उसके बाद इनको। अच्छा ये देखें, इसका गंद डालने का तरीका देखें, ये देखें, ये सारी मिट्टी से नीचे फेंकनी शुरू कर दी है। ये देखें, इतने ज़ोरों शोर के साथ ये खुदाई कर रहा है। नीचे से जितनी जड़ होती है, जितनी वो चीज़ होती है, सारी क्यारी ख़राब कर दी, सारी क्यारी ख़राब कर दी। जो पीछे से खुदाई कर रही है और ये जैसे कर रहा है, ख़जाना निकलना है शायद। ये देख, ये सारी मिट्टी नीचे फेंकेंगे, इन चीज़ों के पीछे मिट्टी चली जाएगी, फिर सफाई करनी। ये देख, माँ नीचे फेंक रही है और बच्चे पता नहीं उसके अंदर से क्या क्या चुन रहे हैं। तो ये सारी मिट्टी नीचे आके उन्होंने सारा गंद डाल देना है। बस मेरी ड्यूटी तो अब यही रहेगी, सफाइयाँ करना, ख्याल रखना। ये मैं शाम को ठीक करती हूँ सारी चीज़ें, पहले लकड़ी के साथ बराबर करके पानी डालती हूँ, फिर जब इनका दिल करता है तो ये इनका यही हाल है। अभी तो ये सारे चूज़े ऊपर जा नहीं सकते, इनको ऊपर चढ़ना मुश्किल हो रहा है।